तुम्हें किसी को सजा देने का कोई अधिकार नहीं है। जज नहीं हो तुम, सिर्फ एक पुलिस ऑफिसर हो। मैं सिर्फ एक पुलिस ऑफिसर नहीं हूँ, मैं इंडियन हूँ, इंडियन। नाज़ तुम पे करे ये ज़मीन आसमां, देते हैं ये दुआ ताकि जीता रहे अपना। तब बेटा बाप से परमिशन लेगा? उस हैवान को वही मार डालेगा, और यही मैंने किया, क्योंकि मेरे लिए माँ और मुल्क एक है। मैं उन सब देशद्रोहियों को मार डालूंगा जो इन जैसों का साथ दे रहे हैं, और उन सबको मारने का हक सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि हर इंडियन को है, और ये हक हमसे कोई नहीं जीत सकता।